And he took his eye, he presented his eye in front of Allah subhanahu wa ta'ala and asked Allah subhanahu wa ta'ala, oh Allah ta'ala, look, you send me to Musa and he done to it, this to me. Should I go there? Then Allah ta'ala asked him, oh Malakul Maut, what happened? Then he said that I tried to take his soul out and he slapped me. Then Allah ta'ala told Hazrat Malakul Maut that we should go back and you should tell him that Allah ta'ala is asking you if you want some more life, you should put your hand on the back of a like a fellow. And the hair come under the hand of Hazrat Musa al Islam. That much hair will be given to him. SubhanAllah. Then he came back to Hazrat Musa al Islam. And then Hazrat Musa al Islam asked, how are you now? You all right? Then he said, okay, Musa al Islam, Allah Ta'ala give you the choice. And Musa al Islam said, no, Allah Ta'ala never gave me choice now. He has permitted me already. He has told you that was your mistake that you tried to take the soul out without my permission. That was your mistake. Now you're doing the right thing. So what is the order of Allah subhanahu wa ta'ala now? Then he said that Allah Ta'ala is asking you to put the hand on the buffer. Then Hazrat Musa al Islam said that no. Afterwards, then death. Then Hazrat Musa al Islam said, okay, you can take my soul now. So this is the fashion for the prophets to take their souls out. ये तरीका है, ये fashion है कि जब नबी की मौत आती है, तो फिर क्या होता है? Malakul Maut, angel of death is duty bound to ask to take the permission from the prophet. इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि कागजों में लिखा हुआ है कि this is the time for the death of a prophet, but if Prophet says no, I don't want to go back, then his life will be extended. Subhanallah. Ab hamari maut aaye to Quran kehta hai ke la yastaqdimuna wa la yastakhirun. Na wo pehle kar sakte hain na wo baad mein kar sakte hain, par nabiyon ke liye kya kar rahe hain, wo pehle bhi kar sakte hain baad mein bhi. Subhanallah. To nabi hamare jaise hue phir hum jis waqt maut aa jaye pakad ke to jaan bhi hum farag hai ji. रात को बंदा सोए तो सुबह उठे क्यों? लेकिन नबियों के साथ ऐसा नहीं होता. इसी वजह से हज़रत आयशा सिद्दीका कहती है कि सरकार ने फरमाया हुआ था कि नबियों को चॉइस दी जाती है कि अब मौत को कबूल करना है या नहीं. लेकिन जिस वक्त हज़रत नबी पाक अलैहिस्सलाम ने अपने हाथ को बुलंद करके कहा कि ओ अल्लाह मैं तेरे बारगाह में हाजिर होना चाहता हूँ, तेरे पास आना चाहता हूँ, उस वक्त हज़रत मलकुल मौत को इजाज़त हुई तो मलकुल मौत आए और उन्होंने आकर नबी पाक को कब्ज़ किया. तो ये एक ऐसा टाइम है, यानी डेथ का टाइम ऐसा है. आपको बताऊं डेथ मौत, जब मौत का वक्त आता है ना, तो वो जिसको कहते हैं नजा का आलम, दमे नजा जारी हो मेरी जुबान पर मोहम्मद मोहम्मद खुदाए मोहम्मद. ये जो वक्त होता है ये सबसे मुश्किल तरीन, सबसे मुश्किल वक्त है. क्यों? इसलिए कि उस वक्त जो गैब के पर्दे होते हैं ना वो उठा दिए जाते हैं. The curtains of unseen, उनको क्या किया जाता है? जैसे आपकी विंडो के आगे कर्टन पड़े हो, आप पीछे नहीं देख सकते क्या है, लेकिन जिस वक्त आप कर्टन हटाते हैं ना उस वक्त आप देखते हो बड़ी अच्छी लाइट है. इसी तरह जिस वक्त बंदा मरने वाला होता है ना उस वक्त अल्लाह ताला कर्टन हटा देता है. गैब को बंदा देखता है और जब गैब को देखता उस वक्त कहता है ओह यस दिस इज अ रियल लाइफ. अब पता चलेगा अब क्या होगा, बंदा घबरा जाता है और उस वक्त शैतान भी आ जाता है. शैतान भी फिर फुल ट्राई करता है. रहमत वाले फरिश्ते उसके राइट साइड और अजाब वाले फरिश्ते उसके बाएं साइड, और हद्दे निगाह तक वो फरिश्तों को देखता है और ऐसी हालत में वो घबरा जाता है, मुश्किल पेश आ जाती है. लेकिन जिन लोगों ने खुदा के साथ दोस्ती लगाई होती है, सारी जिंदगी खुदा खुदा की होती है, उसके रसूल की बातें की होती है ना, जब आखिरी वक्त आता है उस वक्त जब रहमत के फरिश्ते भी आ जाते हैं और रहमत वाला भी आ जाता है. सलाम से जिस वक्त हजरत अल्लामा इस्माइल हुकी अफंदी रहमतुल्लाह अलैह
तफसीर हुदूर बयान वाले वो कहते हैं कि जब मैंने हदीस पढ़ी के मोमिन की मौत बड़ी आसान है तो मुझे दूसरी हदीस और कुरान की आयात जहन में आने लगी कि मोमिन की मौत या आम तौर पर जो बताया गया मौत तो बड़ी मुश्किल चीज़ है, डेथ जो है तो वेरी हार्ड थिंग। तो ये किस्सा कहते हैं कि हदीस ये जो है मौत आसान है। उस वक्त कहते हैं मुझे ख्वाब में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए और आके फरमाने लगे तेरे सवाल का जवाब सूरह यूसुफ में। सूरह यूसुफ को पढ़। हजरत इस्माइल अकिया फती फरमाते हैं कि जिस वक्त मैं सूरह यूसुफ में इस मकाम पर पहुंचा ना कि जिस मकाम पर बताया गया है कि हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को देख कर मिस्र की औरतों ने अपनी उंगलियां काट ली और उनको पता ही नहीं चला। अपनी उंगलियां काटनी और उनको पता ही नहीं चला। उस वक्त मुझे समझ आई कि मौत आसान किसके लिए है, किसके लिए है। कहा कि जो लोग हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की ब्यूटी को देख रही थी औरतें, उनको यूसुफ अलैहिस्सलाम की ब्यूटी देखने की वजह से ये याद ही नहीं रहा, पता ही नहीं चला, फील ही नहीं कर सकी कि हम अपनी उंगलियां काट देंगे। उस वक्त इस्माइल अकिया फल्दी फरमाते हैं कि जो औरतें होकर उसने यूसुफी को देखे तो उनको अपनी उंगलियों के कटने का पता ना चले तो जो उस वक्त हुस्ने मोहम्मद ही देखा। उसने यूसुफ पे कटी मिस्र में अंगुश्ते जना, उसने यूसुफ पे कटी मिस्र में अंगुश्ते जना और सर कटाते हैं तेरे नाम पे मर्दान अरब। वहां उसने यूसुफ है, यहाँ उसने मोहम्मदी है, वहां मिस्र है, यहाँ अरब है, वहां औरतें हैं, यहाँ मर्द है, वहां उंगलियां हैं, यहाँ सर है, वहां कटती है, यहाँ कटाते, कटना और है कटाना और कटती गलती से भी है, कटती भूलते भी है, लेकिन कटाना ये गलती से नहीं होता, ये भूल से नहीं होता। सर कटाते हैं तेरे नाम पे मर्दान अरब, वहां उसने यूसुफ को देखकर उंगलियां कट जाती हैं लेकिन कटती औरतों की हैं, और यहां उसने मोहम्मदी देखकर नहीं, उसने मोहम्मदी का नाम सुनकर नहीं बल्कि सिर्फ मोहम्मद का नाम सुनकर उनके नाम पर बिन देखे अरब के मर्द सर कटाते, सर कटाते कटते नहीं। उसने यूसुफ पे कटी मिस्र में अंकुशते दना, सर कटाते हैं तेरे नाम पे मर्दान अरब। अब पता चला कि उन लोगों की मौत मुश्किल है जिन्होंने सारी जिंदगी अल्लाह के रसूल से दोस्ती नहीं की, लेकिन उन लोगों की मौत बड़ी आसान है इसलिए कि जिस वक्त मौत का वक्त आता है तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो वादा भी आ जाता है कि यारो मुझे देखा था आखिरी वक्त में तुम्हारे पास है। सरकार ने जो फरमाया कि जिस बंदे ने मुझे देखा ना उसने मुझे ही देखा, सरकार की हदीस है, मरआनी फकद रआ, जिसने मुझे देखा उसने मुझे देखा। और दूसरी हदीस है सरकार फरमाते हैं कि जिसने मुझे ख्वाब में देखा सयरान फिर यक्जा, वो अनकरीब मुझे जागते में भी देखेगा। एक बंदा जिसने जागते में जिसने ख्वाब में सरकार को देखा था, अब जागते में इंतजार करता है पर सरकार आते नहीं है। बंदा कहता है यार सरकार का तो वादा था, सरकार आते क्यों नहीं, पर सरकार फरमाते वो वादा किया है पर वादा ऐसे वक्त में निभाऊंगा जो सबसे मुश्किल वक्त।